नमस्कार, मैं हूं कैमरा प्रसाद यादव। मेरे यूट्यूब चैनल कैमरा SSR पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में मार्फो फिंगरप्रिंट डिवाइस मॉडल नंबर E2 में USB केबल कैसे चेंज करते हैं, ये प्रोसेस मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूं। ये मेरा नया USB केबल है और ये मेरी USB केबल मोबाइल और लैपटॉप में काम नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इसे ये टूल्स के माध्यम से बारीकी से धीरे धीरे ओपन करेंगे। दोस्तों, इसे आराम से धीरे धीरे स्क्रैच करते हुए ओपन करेंगे। आराम से ओपन कीजिएगा। ये मैंने ओपन कर दिया है। अब इसके वायर को निकाल देता हूँ। एकदम धीरे धीरे बारीकी से इस क्लिप को निकालना है। ये मेरा USB केबल ओपन हो चुका है। अब मैं नया वाला USB केबल इसमें लगाता हूँ। ये मेरा क्लिप बैठ गया है। ये देखिए दोस्तों, मैंने आराम से इसमें फिट कर दिया हूँ। ये मेरा अच्छे से बैठ गया। इसमें बैक कवर को मैं फिट कर देता हूँ। ध्यान से इसमें वायर को बैठाना है, वरना वायर कट जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों, आप मार्फो फिंगरप्रिंट डिवाइस में USB केबल को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर टिक मार्क कर दीजिएगा, ताकि मेरा आने वाला नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।